एसोसिएशन विद हिमालय ग्रीन टी तुलसी। सेहत का ये एपिसोड आप तक लाए हैं हिमालय ग्रीन टी तुलसी। ये आपकी इम्यूनिटी और सेहत के लिए फायदेमंद है। संदीप 30 साल के हैं, दिल्ली के रहने वाले हैं। उन्हें अस्थमा की प्रॉब्लम है। हालांकि साल भर उन्हें अस्थमा के ज्यादा अटैक नहीं पड़ते हैं, पर सर्दियां आते ही हर दूसरे दिन अस्थमा अटैक पड़ने लगते हैं। अब जैसे जैसे सर्दियां बढ़ रही हैं, उनकी समस्या भी बढ़ती जा रही है। संदीप जानना चाहते हैं कि अस्थमा की प्रॉब्लम ठंड में ज्यादा क्यों होती है और इसका इलाज क्या है। सर्दियों में सांस लेने में तकलीफ होना, खांसी आना, ये सारी चीजें अस्थमा अटैक के सिम्टम्स हैं और कई लोगों में ऐसा देखा गया है। तो सबसे पहले जानते हैं कि ऐसा क्यों होता है और किन चीजों की वजह से ये अटैक ट्रिगर होता है। देखो, अस्थमा एक क्रॉनिक बीमारी है जिसमें रिपीटेड अटैक्स आते हैं। सांस की नलियों में सूजन आती है, बलगम फॉर्मेशन बढ़ जाती है, मसल कॉन्ट्रैक्ट करती है और ये यूजुअली किसी ना किसी ट्रिगर से प्रेसिपिटेट हो जाते हैं। ये बहुत सारे ट्रिगर्स हो सकते हैं अस्थमा के पेशेंट्स के। तो जनरली इनकी एयरवेज सेंसिटिव होती है, बट हम देखते हैं कि सर्दियों में सडनली अस्थमा बहुत ज्यादा बढ़ने लग जाता है। तो उसका एक कॉमन रीजन ये है कि सर्दियों में हवा का तापमान जो होता है वो ठंडा होता है। इट इज कोल्ड ड्राई एयर, सूखी ठंडी हवा। हम इस हवा को एक्सपोज होते हैं और जब हम ऐसी हवा इनहेल करते हैं तो ये ट्रिगर का काम करती है। इसकी वजह से हिस्टामिन रिलीज होते हैं और अस्थमा का प्रॉब्लम बढ़ सकती है। इसके अलावा एयर पोल्यूशन बढ़ जाता है, वायरल इन्फेक्शंस बहुत कॉमन होते हैं जो कि अस्थमा को बढ़ा देते हैं। देखो, सबसे इंपॉर्टेंट ट्रिगर तो होता है कोल्ड ड्राई एयर। सर्दियों में हवा का तापमान कम होता है, हवा सूखी होती है। ऐसी हवा जब हम ब्रीथ करते हैं तो हमारी एयरवेज में अस्थमा की प्रॉब्लम बढ़ सकती है। बलगम की फॉर्मेशन हो सकती है, सूजन आ सकती है, एयरवे की मसल जो है कॉन्ट्रैक्ट कर जाती है। इसके अलावा एयर पोल्यूशन बढ़ जाता है, पोलन्स आ जाते हैं हवा में, डैम्पनेस बढ़ सकती है और कई सारी चीजें ऐड हो जाती हैं। स्पेशली जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो है वायरल इन्फेक्शन, स्पेशली फ्लू का सीजन सर्दियों में होता है। फ्लू एक वायरल इन्फेक्शन है जिसमें बुखार होता है, जुकाम होता है, गले की दिक्कत होती है, बट बहुत सारे फ्लू के केसेस में फिर अस्थमा भी बढ़ने लग जाता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो ये है कि अपने ट्रिगर से बचें। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है कि अपने सिम्टम्स को मॉनिटर करें और जैसे ही हमें लगे कि हमारी तकलीफ बढ़ रही है, हमें इमीडिएटली डॉक्टर से मिलना चाहिए। अच्छा, हमें बहुत ज्यादा मिसकंसेप्शन है इनहेलर्स को लेके। आई टेल यू, हमारे अस्थमा के लिए सबसे इफेक्टिव अगर कोई दवाई है तो वो इनहेलर है। इनहेलर से फायदा क्या होता है? इनहेलर में हम सही डोज डायरेक्टली लंग्स तक पहुंचा पाते हैं। तो जो हमें डोज देनी पड़ती है वो कम मात्रा में देनी पड़ती है, साइड इफेक्ट से हम बच जाते हैं और हमें तुरंत असर आने लगता है। इनहेलर्स में दो तरह की दवाइयां होती हैं। कुछ दवाइयां होती हैं जो इमीडिएट रिलीफ देती हैं और कुछ दवाइयां होती हैं जो अस्थमा की वजह से सांस की नलियों में सूजन आई उसको भी धीरे धीरे कम करती है। इसके अलावा मास्क पहन के रखें, जब बाहर एयर क्वालिटी खराब हो तो बाहर ना निकलें, हैंड हाइजीन का ध्यान रखें, अपने हाथ को रेगुलरली वॉश करें, फ्लू की वैक्सीन लगाएं हर साल, क्योंकि बहुत सारा अस्थमा जो है फ्लू की वजह से ट्रिगर हो जाता है। इसके अलावा गर्म लिक्विड्स लें, ज्यादा गर्म पानी, सूप वगैरह ये सब लें और एक अच्छी डाइट लें जिसमें विटामिन सी और विटामिन डी अच्छी मात्रा में हो। अगर हम इन सभी बातों का ध्यान रखेंगे तो हम अपने अस्थमा को ज्यादा अच्छे से मैनेज कर पाएंगे सर्दियों में। उम्मीद है जिन भी लोगों के मन में इनहेलर को लेकर गलतफहमियां हैं वो दूर हो गई होंगी। अगर आपको सांस लेने में तकलीफ हो रही है, खांसी आ रही है, तो डॉक्टर को जरूर दिखाइए। अब बढ़ते हैं सेहत के अगले सेगमेंट की तरफ, तन की बात। कोविड का खतरा फिर से मंडराने लगा है। अब ऐसे में जानिए बूस्टर शॉट लगवाना क्यों जरूरी है। चाइना में कोविड से जो तबाही मची हुई है उसे देखकर भारत सरकार भी सतर्क हो गई है। यहाँ हालात ना बिगड़े, इसके लिए सरकार ने लोगों से कुछ अपील की है, जैसे कि भीड़ भाड़ में मास्क पहने और अगर आपको तीसरा डोज या जैसे आप प्रिकॉशन डोज कह सकते हैं, बूस्टर डोज कह सकते हैं, ये नहीं लगवाया है तो जरूर लगवाएं। अब कई लोगों के मन में ये सवाल है कि अगर 2 वैक्सीन लगवाने के बाद भी कोविड से नहीं बच सकते तो फिर तीसरा डोज लगवाने का क्या फायदा हुआ।
और प्लस लोगों के मन में वैसे भी वैक्सीन को लेकर के काफ़ी डर बैठा हुआ है। इन बातों का जवाब दिया है डॉक्टर मोनिका ने। कोरोना वायरस लगातार बदल रहा है, म्यूटेट हो रहा है, नए स्ट्रेन्स आ रहे हैं। सेकेंड डोज से मिलने वाली इम्यूनिटी 6 महीने बाद कम होने लगती है। इन सब कारणों से बूस्टर डोज लगवाना जरूरी है। बूस्टर डोज की मदद से शरीर की इम्यूनिटी को फिर से प्रेरित किया जाता है ताकि वो बेहतरीन एंटीबॉडी बना सके और ज्यादा मात्रा में बना सके। इसके अलावा एक प्रक्रिया और भी है जिसे कहते हैं एफिनिटी मैचुरेशन, यानी जब कोई वायरस शरीर में आता है तो इम्यून सिस्टम उसे अच्छी तरह से पहचान सके, साथ ही उसे लड़ने के लिए एंटीबॉडी भी बना सके। इसके लिए भी बूस्टर डोज लगवाना यानी एक और वैक्सीन लगवाना जरूरी हो जाता है। देखिए, जैसे फ्लू की वैक्सीन हर साल दी जाती है ताकि वो नए स्ट्रेन से लड़ सके, ठीक वैसे ही बूस्टर डोज भी लेना जरूरी है ताकि वो नए वायरस से लड़ पाए। इसलिए डॉक्टर से सलाह लेकर ये डोज जरूर लगवाएं। समझे? अब बारी है सेहत के आखिरी सेगमेंट की, खुराक यानी झकास सी हेल्थ टिप। सर्दियों में चीजें बेक करके खाते हैं तो इस जरूरी बात का ध्यान रखें। ठंड में गरम गरम बेक्ड चीजें मिल जाएं तो क्या मजा आ जाता है। अब ये बहुत हेल्दी तो नहीं है, पर हर बार मन भी मारना मुश्किल है, तो क्या करें? कुछ टिप्स हैं जो आप बेक करते समय ध्यान में रख सकते हैं। बेक करने के लिए जिन चीज़ों का इस्तेमाल कर रहे हैं उन पर ध्यान दीजिए। थोड़ी हेल्दी चीज़ें चूज करिए, जैसे मैदे के बजाय गेहूं का आटा इस्तेमाल करिए। हाँ, इसका टेस्ट थोड़ा अलग होगा। अगर कुछ बेक कर रहे हैं तो उसमें फाइबर के लिए फल और सब्जियां डालें, जैसे कि गाजर और चुकंदर। फल में आप सेब, पाइनएप्पल और बेरीज का इस्तेमाल कर सकते हैं। कोशिश करिए कि ज़्यादा शक्कर मत डालिए। आज सेहत पर इतना ही। अगर आप एक डॉक्टर हैं, हमसे कुछ शेयर करना चाहते हैं तो जो ईमेल आईडी इस वक्त आपको अपनी स्क्रीन पर दिख रही है उस पर हमें एक मेल भेज दीजिए। शुक्रिया।